हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज हमारे पास फिर से एक नेक बैंड रिपेयर के लिए आया है। कस्टमर ने बताया है कि इसमें जो प्रॉब्लम है, इसके दोनों साइड लेफ़्ट और राइट दोनों स्पीकर में साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। तो चलिए आइए देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारे सभी नए व्यूवर से रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सिलेक्ट कर दीजिए, ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आज की वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल होने वाली है, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की जो प्रॉब्लम है हमारी, जो हमारे दोनों साइड में जो स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही है, तो मैं बता दूं फ्रेंड्स, ये जो हमारी जो प्रॉब्लम आती है ज़्यादातर हमारे इन वायरों के कारण आती है। या तो ये वायर ख़राब हो जाते हैं, या फिर कभी कभी ऐसा होता है कि जो अंदर से सोल्डरिंग की रहती है स्पीकर के पास, और ये जो हमारे सर्किट के पास में यहाँ से सोल्डरिंग निकल जाती है, उस वजह से भी हमारी ये प्रॉब्लम आती है। तो फ्रेंड्स, कभी कभी ये वायर अंदर के अंदर ही टूट जाता है, हमें पता नहीं चलता और हमारे साउंड जो बंद हो जाती है। तो फ्रेंड्स हमारे एक साइड में यहाँ से थोड़ा सा टूटे, यहाँ से वायर थोड़ा डैमेज लग रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम इसे ही रिपेयर करते हैं। तो सबसे पहले हम इसे खोल लेते हैं। तो ये जो हमारा वायर यहाँ से डैमेज हो चुका है, तो हम इसे यहाँ से कट कर देंगे। यहाँ पे एक छोटी सी क्लिप लगी है जो इसे अटकाने के लिए, वायर को अटकाने के लिए होती है, ताकि ये बाहर ना खींचे। तो इसे भी हम निकाल लेंगे। तो इसे साइड रख देते हैं। अब जो हमारा वायर डैमेज हो चुका है, तो हम इसे यहाँ से इतना छीलकर इसके वायर को फिर से यहाँ से सोल्डरिंग करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस वायर को छीलकर यहाँ पे सोल्डरिंग कर दिया है। तो चलिए अब देखते हैं कि हमारा ये वायर ठीक है कि नहीं और स्पीकर भी ठीक है कि नहीं। तो इसे चेक करने के लिए हम अपना कंटिन्यूटी टेस्टर लेंगे और दोनों पॉइंट पर लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा कंटिन्यूटी टेस्टर जल रहा है। इसका मतलब है हमारे वायर और हमारे स्पीकर सही है, खराबी हमारी यहीं से थी। तो चलिए अब इसे यहाँ पर जॉइंट कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें मैंने जॉइंट कर दिया है। चलिए अभी इसे फिटिंग करते हैं। फिटिंग करने से पहले हमें जो हमने क्लिप निकाला था, ये जो हमारा वायर में लगा हुआ था, एक क्लिप लगाना बहुत ही ज़रूरी है फ्रेंड्स, क्योंकि ये हमारे वायर को बाहर खींचने से बचाता है। अगर इसे हम नहीं लगाएंगे तो हमारा वायर बाहर खींचा जाएगा और यहाँ से हमारा सोल्डरिंग टूट जाएगा। तो इसे हमें यहाँ पर लगाना होगा, इसके यहाँ पर। अगर आपके पास अगर एक क्लिप नहीं है तो फ्रेंड्स, आप हल्का सा फेविक्विक भी चिपका सकते हैं, ताकि हमारा वायर बाहर की तरफ न खींचे। तो चलिए मैं इसे लगा देता हूँ और इसे फिट कर देता हूँ, फिर दूसरे वाले को देखते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा इस साइड का साउंड तो बिल्कुल कम्प्लीटली रिपेयर हो चुका है। अब चलिए इस साइड वाले को देखते हैं। तो फ्रेंड्स, इस साइड में हमें कोई भी वायर डैमेज कहीं से लग नहीं रहा है। तो या तो फ्रेंड्स इसके अंदर से हमारा वायर टूटा होगा, या फिर स्पीकर के इसके अंदर से वायर टूटा होगा। तो चलिए इसे खोल कर देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से एक वायर हमारा टूटा हुआ है, शायद इसी की वजह से हमारी दिक्कत बन रही थी। तो चलिए इसे सोल्डरिंग करके देखते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे अच्छे से सोल्डरिंग कर दिया है। तो चलिए अब पावर ऑन करके देखेंगे एक बार। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा बिल्कुल ठीक हो चुका है, दूसरी वाली साइड भी। तो चलिए मैं इसे फिटिंग कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये हमारा खुला हुआ है, तो ये हमारा इस टाइप से अगर हम लगा देते तो ये बाद में और खुल सकता है, इसलिए हम इसे इस मैक्सो बॉन्ड ग्लू से चिपका देंगे, ताकि ये बार बार ना खुले। तो फ्रेंड्स, फाइनली हमारा नेक बैंड कम्प्लीटली रिपेयर हो चुका है। तो चलिए मैं इसे आपको ऑन करके इसकी साउंड सुना के देखता हूँ। तो इसे यहाँ से
पावर बटन से ऑन करते हैं तो देखिए फ्रेंड्स हमारा साउंड आ रहा है। इसका मतलब है फ्रेंड्स हमारा नेक बैंड परफेक्टली काम कर रहा है, दोनों स्पीकर सही से काम कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिए ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद, थैंक यू।